हेलो गाइस, वेलकम बैक टू नॉलेज IQ साइंस। आज के वीडियो में देखेंगे एसएससी सीजीएल जो टियर 2 का एग्ज़ाम हो रहा है 6 मार्च 2023 को जो एग्ज़ाम हुआ है उसके बारे में। इसका टाइपिंग टेस्ट का रिव्यू करेंगे। ये मैंने एग्ज़ाम खुद दिया है तो मैं इसके बारे में आपको अच्छी तरह बता सकता हूँ कि क्या प्रोसेस होता है। और इससे पहले भी मैंने एक वीडियो आज के दिन अपलोड किया था जिसमें मैंने जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है जिसमें रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश और जीएस है उसका रिव्यू मैंने एग्ज़ाम सेंटर से ही दिया था, तो वो भी देख लेना। मैं थोड़ा बहुत इसमें बता दूंगा कि कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। अभी आपको क्या करना है अगर आपका कल एग्ज़ाम है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम रीजनिंग की बात करें, इसमें कोडिंग एंड डिकोडिंग के 2 से 3 क्वेश्चन आए थे। ओड वन एंड आउट के, जिसमें विषम आपको आउट करना होता है, जिसमें 4 नंबर दे के रखेंगे, 4 ऑप्शन, और इसमें से एक विषम हटाना होता है। तो इसके 2 क्वेश्चन आए थे। और इसके बाद जो 13, 12 और 15 ऐसे रिलेटेड है, 16, 18 और 25 ऐसे रिलेटेड है, तो ऑप्शन में से एक बताना था। ऐसा भी क्वेश्चन आ रहा है और ऐसा हर एक शिफ्ट में आ रहा है, तो इसे ज़रूर कर लेना। इसका लॉजिक वहाँ पे जल्दी से लगता नहीं है अगर आप प्रैक्टिस करके नहीं जाओगे। और इसके बाद अगर बात करें डाइस, कैलेंडर और क्लॉक, किसी भी शिफ्ट में नहीं आ रही है। जैसे कि आपको पता है 4 मार्च से एग्ज़ाम हुआ था और आज 6 मार्च है, तो कहीं भी एग्ज़ाम में नहीं आया। अगर कल आपका एग्ज़ाम है तो इसे छोड़ भी सकते हो। पजल और सीटिंग अरेंजमेंट के 3 से 4 क्वेश्चन थे। सर्कुलर वाला इस शिफ्ट में नहीं आया था, नॉर्थ वाला आया था। एक रो कॉलम में आपको सेट करना था और एक शायद डे वाला आया था, तो ये था इसमें। और अगर डायरेक्शन की बात करें, डायरेक्शन इसमें नहीं आया था। ब्लड रिलेशन का कोडिड फॉर्म वाला आ रहा है, तो कोडिड फॉर्म वाला हर शिफ्ट में आ रहा है, तो इसे आप अच्छी तरह कर लेना। फिगर काउंटिंग का भी कोई क्वेश्चन नहीं आया है। और जो फाइंड हिडन फिगर, यानी कि आपको 4 ऑप्शन दे के रखेगा और आपको क्वेश्चन में कोई भी एक शेप दे के रखेगा और पूछेगा कि किस में ये शेप है। तो ऐसे आई थिंक 1 से या 2 क्वेश्चन आया था, एक तो कंफर्म आया था, मुझे दूसरा नहीं पता है। इसके बाद जो कंप्लीट फिगर होता है, फिगर को कंप्लीट करने के 2 क्वेश्चन आए थे। और एक जिसमें कुछ, अगर ये रेक्टेंगल है और इस शेप को काट के यहाँ पे कुछ दे दिया, पेपर फोल्डिंग एंड कटिंग के भी 1 से 2 क्वेश्चन आए थे। और स्टेटमेंट एंड एजप्शन से 2 से 3 क्वेश्चन आए थे। सीलोक से 1 क्वेश्चन था शायद, हाँ 1 था इसमें। सीरीज के 2 क्वेश्चन थे इसमें। और इसके बाद मैथमेटिकल ऑपरेटर के भी 2 क्वेश्चन थे। ठीक है, तो ये इसका ओवरव्यू है। और तो आप इजीली कर पाओगे, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। 30 नंबर का है तो आप पे 20 प्लस तो आराम से हो जाएंगे। बाकी कुछ में आपको एफर्ट करना पड़ेगा। इतना भी आसान नहीं आ रहा है जितना हम रिव्यू में देखते हैं। आपको वहाँ पे मेंस है तो थोड़ा बहुत तो एफर्ट लगाना ही पड़ेगा। इसके बाद अगर मैथ की बात करें, मैथ का सबसे पहले आप हर एक चैप्टर का फॉर्मूला जरूर करके जाना। फॉर्मूला ही बेस आ रहा है सारा, थोड़ा बहुत इसमें लॉजिक लगा के हो जा रहा है, तो फॉर्मूले आपको जरूर करना है। एक बोडो मास का सिंप्लीफिकेशन आया था, ठीक है, तो इसे आप अच्छी तरह कर लेना। इसका रूल देख लेना। एक अंडर रूट में कुछ करके था, ऊपर कुछ नंबर थे, तो ऐसा सिंप्लीफिकेशन आया था, आराम से हो जा रहा था। अगर हम परसेंटेज की बात करें तो परसेंटेज का आई थिंक कोई भी क्वेश्चन नहीं था। प्रॉफिट एंड लॉस से 2 क्वेश्चन थे। SI CI का 1 क्वेश्चन था जिसमें आपको कोई अमाउंट दे रखा था, यानी कि प्रिंसिपल दे के रखा था 16,500 अगर मान लो, और इसने रेट दे के रखा था 10% और टाइम दे रखा था 2 साल। और इसने हाफ ईयरली पूछा था कि हाफ ईयरली में 2 साल का बताना था, आपको इंटरेस्ट बताना था। ठीक है, 2 साल का, तो ये रेट कितना हो जाता है 5%, टाइम दोगुना हो जाता है यानी कि 4। तो ऐसे आप कर लेते ईजिली। एक सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन आया था, रेशो में था 2/5, और इसमें शायद इंटरेस्ट वगैरह निकालना था, शायद अमाउंट निकालना था, तो आराम से हो जाता, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं थी। अगर हम टाइम एंड वर्क का की बात करें तो 1 क्वेश्चन आया था टाइम एंड वर्क का, जिसमें A+B का कुछ दे रखा था। ठीक है, और इसमें A और B का रेशो है कि 4 अनुपात है, मतलब इनकी एफिशिएंसी दे के रखी थी, और टोटल पूछा था कि कितने टाइम में हो जाएगा, तो ऐसा आया था। और एक एवरेज स्पीड का आया था, एवरेज स्पीड का आया था, जिसमें कार से कोई बंदा जो है 30 किलोमीटर जाता है 6 की स्पीड से, उसके बाद ऐसे 3 था और एवरेज निकालना था, तो ये भी हो जाता, कोई दिक्कत नहीं थी। और एक ट्रेन वगैरह का आया था, तो
अगर बोर्ड स्ट्रीम की बात करें तो इसमें नहीं आया था। ट्रिग्नोमेट्री का एक क्वेश्चन आया था, हाइट एंड डिस्टेंस का भी एक क्वेश्चन आया था। डीआई किसी भी शिफ्ट में नहीं आ रही है तो इसे आप छोड़ देना। मिक्सचर एंड एलिगेशन से एक क्वेश्चन आया था जिसमें बताया था कि किसी बर्तन में 60 लीटर मिल्क और वाटर का रेशो है और इसमें जो मिल्क है वो 60% है, 80% बनाने के लिए कितना मिल्क मिलाना होगा। तो इससे मिक्सचर एलिगेशन लगा के ईजिली हो रहा था। अगर प्रोबेबिलिटी की बात करें तो एक क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का इस चैप्टर में इस जो है एग्ज़ाम में आया है। एडवांस की बात करें एलजेब्रा का एक क्वेश्चन आया था, बहुत ही सिंपल था, आप आराम से कर लेते। ट्रिग्नोमेट्री का मैंने बता दिया आपको। मेंसुरेशन के 2 से 3 क्वेश्चन आए थे। ज्योमेट्री के लगभग 3 से 4 क्वेश्चन आए थे। इन टॉपिक से ही 6 से 7 क्वेश्चन थे और फॉर्मूले बेस्ड थे। जितना भी ज्योमेट्री और मेंसुरेशन में फॉर्मूला है आराम से आप उसे रिवाइज करके जाना। एक क्वेश्चन आया था, कोई भी सर्कल है, इसमें एक स्क्वायर बना रखा है और सर्कल का रेडियस आई थिंक 6 सेंटीमीटर दे रखा था और स्क्वायर का जो पेरीमीटर होता है, परिमाप पूछा था। हाइट एंड डिस्टेंस, ये सारी चीज़ें बता दी मैंने, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जीके 10 से 12 क्वेश्चन आराम से कर लेते, 15 भी कर लेते, बाकी थोड़ा हार्ड आया था। अगर इंग्लिश की बात करें, इंग्लिश बिल्कुल नॉर्मल आ रही है, आराम से आप कर लेते। 3 पैसेज आया था, एक क्लोज टेस्ट आया था, यानी कि 4 नंबर का एक पैसेज था। 12 पैसेज के हो गए, 4 क्लोज टेस्ट के 20 हो गए। और पैरा जंबल आया था, 4 से 5 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन हो गए। ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट एक्टिव वाइज पैसिव वाइज के 3 क्वेश्चन आए थे, जिसमें आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना था, इनडायरेक्ट से डायरेक्ट, एक्टिव से पैसिव और पैसिव से एक्टिव भी बनाना था। एंटोनियम सिनोनियम आपको वो सेंटेंस में दे रहे हैं, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, इजीली कर पाओगे आप, ठीक है। अब कंप्यूटर की बात करें, कंप्यूटर का पेपर जो है मॉडरेट ही आ रहा है, ठीक है, मॉडरेट टू हार्ड आ रहा है। इसमें आपको अच्छी तरह पढ़ के जाना पड़ेगा। 10 क्वेश्चन आप इजीली कर लोगे, बाकी अगर आपने पढ़ा होगा अच्छी तरह इजीली कर लोगे, बाकी थोड़ा एफर्ट करना पड़ेगा। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में या इंस्टाग्राम पे पूछ लेना। अब बात करते हैं टाइपिंग की। टाइपिंग कैसा हो रहा है वहाँ पे, देखिए सबसे पहले आपका ये 9 से 11:15 तक एग्ज़ाम हो जाएगा। उसके बाद आपको 1 घंटे से ज़्यादा का ब्रेक मिलेगा, ठीक है। तो आई थिंक 1:35 पे आपको या 1:45 पे रिपोर्ट करना है टाइपिंग के लिए। जब एंटर होगे तो आपका बायोमेट्रिक होगा, ठीक है। उसके बाद आप वहाँ पे वेट करोगे लगभग 45 मिनट और उसके बाद आपको प्रोसेस आएगा। देखिए 10 मिनट का आपका वहाँ पे डेमो टेस्ट होगा, मतलब मॉक होगा। उसके बाद 3 मिनट का आपको ब्रेक मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद आपका रियल टाइपिंग 15 मिनट का स्टार्ट हो जाएगा। अब इस 10 मिनट में आपको अपना कीबोर्ड वगैरह सारी चीज़ें चेक करनी है। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप 4 से 5 मिनट चेक करके तुरंत बता दें, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट को प्रॉब्लम आ रही है और बाद में बताते हैं वो जब ये वाला एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला था 15 मिनट वाला, और उसके बाद कुछ हो नहीं पाता है। तो आप जल्द से जल्द उन्हें बता दें। डेमो टेस्ट इसीलिए होता है, ठीक है। आपको डेमो टेस्ट में क्या होगा, ऐसे विंडो आएगी कंप्यूटर की, एक में यहाँ इतना स्क्रीन खाली रहेगा, मतलब यहाँ पे कुछ नहीं रहेगा, और यहाँ पे जो आपका पैरा लिखा आएगा जो आपको नीचे टाइप करना, और यहाँ पे टाइमर चलता रहता है, ठीक है। तो 10 मिनट का ये कंप्लीट हो जाएगा तो 3 मिनट का आपको टाइमर लगा हुआ रेस्ट मिलेगा। ये अपने आप कम होगा, जैसे 0 होगा आपका 15 मिनट का रियल टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा, बिना क्लिक किए ही स्टार्ट हो जाएगा। अब 15 मिनट का जो टेस्ट स्टार्ट होगा, आपको पता है ऐसे विंडो आएगी, ये थोड़ी छोटी विंडो रहती है और यहाँ पे स्क्रॉल रहता है। अब स्क्रॉल कैसे करोगे आप, माउस का यूज़ करके। माउस का यूज़ बस स्क्रॉल करने के लिए है। अब सपोज़ आपने यहाँ पे पैरा है, यहाँ पे टाइप आपने कर दिया, ठीक है, 5 लाइन टाइप कर दिया, पहली लाइन में कोई एरर हो गया तो यहाँ पे जो एरो की होता है, अगर ऊपर जाना है तो ऊपर करके यहाँ पे जाओगे, ठीक है। माउस का यूज़ नहीं कर पाओगे, माउस का यूज़ स्क्रॉल करने में बस कर पाओगे, ठीक है। एरो से और बैक स्पेस भी अलाउ है तो इससे सही कर सकते हो। बैक स्पेस एरो अलाउ है, कोई भी गलती होती है आप आराम से कहीं भी जाके कभी भी सही कर सकते हो। अब बात करते हैं जो वर्ड हाईलाइट होते हैं या नहीं। सपोज अगर हमने WR वर्ल्ड लिखा तो ये एग्ज़ाम में हाईलाइट होगा या नहीं, हाईलाइट नहीं हो रहा है, डायरेक्ट पैरा चलता रहेगा, ठीक है। अब बात करते हैं, देखिए जो टाइपिंग है बस इंग्लिश लैंग्वेज में है, हिंदी में नहीं है। बहुत से स्टूडेंट पूछ रहे हैं हिंदी में नहीं है, बस इंग्लिश लैंग्वेज में है। कुछ भी एरर होगी आप सही कर सकते हो और इतना हार्ड नहीं है। आज की जो टेस्ट था उसमें
जो मेरे की डिप्रेशन थे वो 2003 थे, इतने ही आई थिंक आए थे। अगर किसी भी स्टूडेंट का 6 मार्च का अगर पेपर है तो ज़रूर बताना कितने आपकी स्ट्रोक थे उसमें। बहुत से स्टूडेंट के 2000 हो रहे थे, किसी के 1960 हो रहे थे, किसी के 1980 हो रहे थे पैरा कंप्लीट करने के बाद, किसी के 2010 हो रहे थे। तो सब कोई कमेंट में बताना कितने हुए हैं ताकि सभी को पता चल सके। बाकी कोई भी अगर डाउट है आपको तो आप कमेंट में या इंस्टाग्राम पे डायरेक्टली पूछ लेना। सो आज की इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू गाइस।